चल रही है WWE फाइटिंग। देखते हैं कौन जीतेगा इस फाइटिंग में। मामला बड़ा सीरियस है। काटने पे आ गए एक दूसरे को। अभी तक तो ब्राउन वाला ऊपर है, विनर है। आई थिंक ब्राउन विनर होगा। बिल्कुल ब्राउन वाले ने ब्लैक वाले को लिटा दी। ओह, ब्लैक वाला भी वापस से खड़ा हो गया है। ब्लैक ने हार मान ली है। चैंपियन हो गया ब्राउन। वाह, ये वापस से शुरू हो चुकी है फाइटिंग। काट रहे हैं एक दूसरे को।